नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का दिन शुभ मंगलमय हो। स्वरूप आयुर्वेदिक क्लिनिक के रोजाना के सुविचार की इस श्रृंखला में आज दिनांक 27 मई 2021 को हम आपसे बात करने जा रहे हैं एक ऐसी कंडीशन के बारे में जो है तो बेहद छोटी लेकिन बेहद ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। जी हाँ, आज हम आपसे बात करेंगे कि कोविड-19 के इन्फेक्शन के ठीक हो जाने के बाद जो कफ यानी कि खांसी का लक्षण रह जाता है उसे हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो आज अपने इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि जो कोविड-19 की पैंडेमिक कंडीशन चल रही है, इसमें जो कोविड-19 से इन्फेक्टेड लोग होते हैं, जब उनका कोविड-19 इन्फेक्शन ठीक हो जाता है, उनकी रिपोर्ट निगेटिव आ जाती है, उसके बाद भी उनमें कुछ लक्षण रह जाते हैं, जिनमें से एक लक्षण है कफ या खांसी, और उसे हम कैसे दूर कर सकते हैं। एक्चुअल में आपने देखा होगा कि जब कोविड-19 का इन्फेक्शन होता है तो बहुत सारे लक्षण शरीर में आते हैं, बहुत सारे सिम्टम्स दिखाने लगते हैं, जैसे कि फीवर होना, ब्रीथलेसनेस होना, कफ खांसी की दिक्कत हो जाना, कोल्ड होना, माइल्जिया और इसी तरह की अन्य दिक्कतें होती हैं। इन सब का ट्रीटमेंट लिया जाता है और ट्रीटमेंट लेने पे इनमें से अधिकतर सिम्टम्स जो हैं टेस्ट के निगेटिव हो जाने के साथ साथ ही सबसाइड कर जाते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे लक्षण हैं जो परसिस्ट करते हैं और टेस्ट के निगेटिव हो जाने के बाद भी सबसाइड नहीं करते और बने रहते हैं। तो उनमें से ही एक लक्षण है कफ यानी कि खांसी। तो आज अपने इस वीडियो में हम आपसे इसी के बारे में बात करेंगे। यूजुअली देखा गया है कि जो कोविड-19 का इन्फेक्शन होता है उसमें जैसे ही इन्फेक्शन होता है उसके साथ साथ ही फीवर के साथ 1 या 2 दिन के बाद ही ये खांसी की दिक्कत यानी कफ की दिक्कत शुरू हो जाती है। और क्योंकि हम इसके ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल में बहुत सारे एंटीबायोटिक्स या बहुत सारे एंटी एलर्जिक और बहुत सारी और मेडिसिन्स लेते ही हैं और इसी वजह से बाकी सिम्टम्स तो ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों में कफ यानी खांसी का सिम्टम लक्षण बना रह जाता है, जो कि इसके टेस्ट की रिपोर्ट निगेटिव हो जाने के बाद भी परसिस्ट करता रहता है और बहुत परेशान करता है। और ख़ास तौर पे अगर ये चीज़ बच्चों में रह जाए तो पेरेंट्स को बहुत दिक्कत लगती है, और बड़ों में भी या ओल्ड एज वालों में भी अगर कफ यानी खांसी परसिस्ट करती है तो ये आपके डेली रूटीन को तो हैम्पर्ड करती है, इसके साथ साथ आपकी नींद को भी डिस्टर्ब करती है, आपको बेहद ज़्यादा तकलीफदायक स्थिति में पहुंचा देती है। और उस समय हमारी समझ में ये भी नहीं आता कि हमने ऑलरेडी सारे कोर्सेज तो प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए कर लिए हैं, सब कुछ ट्रीटमेंट ले लिया है, मेडिसिन ले ली हैं, अब हम ऐसा क्या लें जो इसे दूर कर दें। तो आज अपने इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर एक योग यानी कि एक कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग्स बताने जा रही हूँ। ड्रग्स नहीं, आप इसे ये कह सकते हो कि हमारे घर में मौजूद बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका हम एक सही प्रपोर्शन में कॉम्बिनेशन बनाकर अगर इन्हें यूज़ में लेके आएँ तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और बहुत ही जल्दी यानी कि 2 से 3 दिन के अंदर आपको आराम आ जाएगा। बहुत सारे पेशेंट्स ने जिनमें कोविड ठीक हो जाने के बाद खांसी यानी कफ परसिस्ट कर रहा था और नहीं जा रहा था, उन्होंने इसको लिया है और इसे यूज़ किया है और 2 से 3 दिन के अंदर आराम आ जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये बहुत सेफ़ है, इसके कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, तो आप बच्चों में भी इसे ईज़िली दे सकते हैं और ओल्ड एज वालों में भी इसे आराम से दिया जा सकता है। तो आइए चलिए हम इसी कॉम्बिनेशन के बारे में हर्ब्स के बारे में बात करते हैं कि वो कॉम्बिनेशन क्या है जिसे हम आसानी से घर पे बनाकर अपने घर पे या बाकी लोगों को दे सकते हैं। और इवन कोविड की ही खांसी में नहीं, कभी भी आपको सीजनल वेरिएशन की वजह से या किसी और वजह से वायरल हो जाने की वजह से भी अगर खांसी आने लग जाए तो भी आप इस कॉम्बिनेशन को दे सकते हैं और इसे घर में बनाकर रख सकते हैं। कभी भी विंटर्स में या और सीजन्स में खांसी होने पर आप बाकी मेडिसिन शुरू करने से पहले भी इसे अगर देते हैं तो बहुत हद तक इसी से आराम होने की संभावना हो जाएगी। तो वो योग या कॉम्बिनेशन क्या है, ये चलिए इस बारे में बात करते हैं। तो इसमें क्या है, सबसे पहले आपको जो कॉम्बिनेशन बनाने के लिए लेनी है चीज़ें, उनमें आता है आपका सबसे पहले लौंग। आपको यहाँ लौंग लेनी है 30 ग्राम, 30 ग्राम्स। हरी इलायची ग्रीन कार्डेमन आपको लेनी है 30 ग्राम्स। मुलैठी आपको लेना है यहाँ पर 30 ग्राम्स। तुलसी के पत्ते ये 30 ग्राम्स लेने हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे तुलसी के पत्ते आपको ड्राई फॉर्म में लेने हैं। तो इसके लिए आप तुलसी के पत्तों को लेकर धोकर धूप में सुखा सकते हैं, या फिर आप ये भी कर सकते हैं, अगर आपको जल्दी है तो आप इसे माइक्रोवेव में या तवे के ऊपर भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं, जिससे ये आसानी से सूख जाएंगे। काली मिर्च आपको लेनी है 10 ग्राम,
10 ग्राम्स, तेज पत्ता आपको लेना है 20 ग्राम, बड़ी इलायची आपको लेनी है संख्या में 5, मिश्री आपको लेनी है 100 ग्राम और पिपली आपको लेनी है, यहाँ पे छोटी पिपल जिसे कहते हैं, 20 ग्राम। ये सारी चीज़ें मैं एक बार फिर से रिपीट करती हूँ। लौंग 30 ग्राम, हरी इलायची 30 ग्राम, मुलैठी 30 ग्राम, तुलसी के पत्ते 30 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, तेजपत्ता 20 ग्राम, बड़ी इलायची संख्या में 5, मिश्री 100 ग्राम, पिपली 20 ग्राम। ये आपको सारी चीज़ें लेनी है और इनको मिलाकर अब आपको क्या करना होगा, इसको आप अपने घर के मिक्सर या जो ग्राइंडर होता है उसमें, मिक्सर ग्राइंडर में इसको फाइन पाउडर बना लीजिए। फाइन पाउडर बनाने के बाद आप इसे छान लीजिएगा, क्योंकि कई बार अगर ये थोड़ा सा कोर्स होता है तो बड़े तो खा लेते हैं, लेकिन ओल्ड एज वालों को और बच्चों को यूजुअली गले में इरिटेट करने लगता है। तो इसे आप छान लीजिए। छानने के लिए आप किसी स्ट्रेनर का यूज़ कर सकते हैं, जो घर में यूजुअली हम लोग स्ट्रेनर यूज़ करते हैं चाय वगैरह छानने के लिए, वो कर सकते हैं। या फिर आपके पास कुछ नहीं हो तो एक सूती पतला कपड़ा जो मार्किन वाला आता है वो ले लीजिए, उसे इससे छान लीजिए। छानने के बाद जो ये बचा हुआ मटेरियल होता है, अवशेष बच जाता है इसमें, इसे फेंकिए मत। इसे आप अपनी चाय या कॉफ़ी में डालने के लिए स्टोर कर लीजिए। ख़राब नहीं होगा, काफ़ी दिन तक चलेगा, सर्दियों में, बाकी सीज़न में भी काम आएगा और इस सीज़न में भी आप इसे चाय कॉफ़ी में डालकर ले सकते हैं, वो भी अपना अलग अच्छा इफेक्ट दिखाएगा। तो ये आपने जो फाइन पाउडर बनाया है, अब इस फाइन पाउडर को क्या करना है, इस पाउडर को दिन में कम से कम 4 से 5 बार, अगर अधिक खांसी आ रही है तो 4 से 5 बार आप आधा चम्मच पाउडर लेंगे, उसे शहद में यानी हनी में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसे, इस पेस्ट को दिन में 4 से 5 बार जो है जिन्हें खांसी आ रही है उसे देंगे और उसके ऊपर से गर्म पानी पिलाएंगे। ये तो बात हो गई कि आपको किस तरह से देना है, लेकिन यदि आप डायबिटिक हैं या आपको डायबिटिक पर्सन में इसको देना है तो वहाँ पर इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए आप इसमें मिश्री का प्रयोग नहीं करिएगा, मिश्री इसमें अवॉइड कर दीजिएगा। और साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप अगर किसी को कॉम्बिनेशन दे रहे हैं, मेडिसिन दे रहे हैं तो, या किसी को खांसी आ रही है तो साथ में उसे गर्म पानी दिन भर पीने के लिए उपयोग में लाना है। दिन भर गर्म पानी पीना है और 3 से 4 दिन लगेंगे बस आपको। 3 से 4 दिन के अंदर आपको जो है आपकी कफ यानी खांसी में रिलीफ हो जाएगा, धीमे धीमे आराम आ जाएगा। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए कि आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि अपनी डाइट का, क्योंकि ये नहीं होना चाहिए कि एक तरफ तो हम इस चीज़ के लिए मेडिसिन लिए जा रहे हैं, दूसरी तरफ खांसी को बढ़ाने वाली चीज़ें हम सेवन किए जा रहे हैं। तो आपको फलों में जो है केवल सेब और पपीता लेना है। किसी भी प्रकार के खट्टे फलों का यूज़ आपको बिल्कुल नहीं करना, खट्टी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं खानी है, ठंडी चीज़ें या ठंडे पेय पदार्थों का उपयोग आपको बिल्कुल नहीं करना है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी, गर्म पानी पीना, खट्टी चीज़ों से बचना, ठंडी चीज़ों से बचना, ये सब आप करेंगे और इस कॉम्बिनेशन को लीजिए 4 से 5 बार। अगर अधिक खांसी आ रही है तो आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, 1 घंटे के 1.5 घंटे के डिफरेंस पे भी इसको आप ले सकते हैं। तब आप इसका अमाउंट आधा चम्मच ना करके थोड़ा कम कर दीजिएगा। इस तरह भी इससे करेंगे और देखिए आपको बहुत ही जल्द 2 से 3 दिन के अंदर इसमें आराम मिलने लग जाएगा। एंड इवन किसी भी प्रकार की खांसी में आप इसको दे सकते हैं। जब आपको ये लगे कि आपने सारे कोर्स कर लिए हैं और सब कुछ करने के बाद आपको कारण समझ नहीं आ रहा कि खांसी जा क्यों नहीं रही है, बस गले में इरिटेशन होती रहती है, धसका सा पड़ता रहता है, तो हमें क्या करना है, वहाँ पर ये योग आपके लिए बेहद ज़्यादा कारगर सिद्ध होगा। तो मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ, सब कुछ आपके पास है घर में, सिर्फ आपको अपनी दिनचर्या बदलनी है और आप स्वस्थ रह सकते हैं। और उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे दिनचर्या के सुविचार की श्रृंखला से हमारे साथ जुड़े रहना है। धन्यवाद।